हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्ट्रेंजर MCU 100 का एक एम्प आया मेरे पास बनने के लिए। तो दोस्तों, कस्टमर का कहना है इसमें साउंड नहीं आ रहा है। लाइन आ रहा है, बिल्कुल सही बात है, मैंने भी चेक किया। लाइन इसमें आ रहा है बट साउंड नहीं आ रहा है। सो अब देख सकते हो, मैं इसको ऑन कर लिया लेकिन इसमें साउंड नहीं आ रहा है। सो दोस्तों, मैं जब इसको ओपन किया तो ये जो BT बोर्ड है, देख सकते हो, ये वाला, ये देख सकते हो बहुत ज़्यादा हिल रहा है। लगता है कि ये वॉल्यूम से इसका कनेक्शन टूट गया है, क्योंकि वॉल्यूम जितना भी आप देख सकते हो इसी में ही लगा हुआ। सो अब हम देखेंगे कि इस प्रॉब्लम से इसका साउंड नहीं आ रहा है या कोई और प्रॉब्लम है। तो दोस्तों, आप बने रहो हमारे वीडियो में। दोस्तों, आप देख सकते हो ये जो TC लक्स का लगा हुआ है, देख सकते हो ये टूट गया है। तो जाहिर सी बात है, अगर टूट गया तो साउंड कहाँ से आएगा। तो दोस्तों, फॉल्ट तो कॉमन है, ज़्यादा बड़ा फॉल्ट नहीं है, लेकिन आपको इस वजह से मैं बताना ज़रूरी समझा कि देखो, अगर कोई भी फॉल्ट हो एम्प में तो सबसे पहले आप एम्प को ओपन करो, और अगर आपको फॉल्ट ना मिले तो ओपन करो। उसके बाद आप उसको अच्छे से देखो, अच्छे से वेरीफाई करो, देखो, साफ़ करो। अगर गंदा हो तो आपको फॉल्ट का पता चल जाएगा देखने से ही, या अगर कहीं से छेड़छाड़ होके भी आया होगा, कोई टेक्नीशियन उसमें हाथ दिया हो और कोशिश किया हो, नहीं बना हो, तो वो भी आपको दिख जाएगा। तो ऐसे में बनाना थोड़ा आसान रहेगा। तो ये तो कहीं से छेड़छाड़ होकर नहीं आया है, लेकिन आप देख सकते हो ये TC टूटा हुआ है। तो हम TC को लगाएंगे, उसके बाद चेक करेंगे। आप देख सकते हो, मैं ये 4 TC चेंज किया है, 2047 के, 2047 के, 20 के और 2047 के। ये 47 के का आपका जो है मास्टर ट्रेवल मिड में था, और 100 का बास में लगा हुआ था। सो मैं तो 47 के का डाला नहीं, मास्टर में A10 के डाला, और इधर में 22 के और 22 के 100 के इतना वॉल्यूम डाला हूँ। रिजल्ट अब क्या है आप देख सकते हो। मेरा एम्प प्रॉपर वर्क कर रहा है। मैं आपको साउंड बजा के नहीं दे सकता, क्योंकि मैं ऐसा 2 वीडियो डाला, दोनों में कॉपीराइट आ गया, जिस वजह से अब मैं साउंड नहीं बजा के ही डालने का सोचा हूँ, जब तक कि आगे का कोई सॉल्यूशन नहीं मिल जाता। तो धन्यवाद दोस्तों, बने रहो हमारे वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो के लिए मेरे चैनल को 0.7 टेक्नीशियन सपोर्ट 0.7 को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।